हम नहीं थे उसमें। अच्छा तो फिर हम कर देंगे, ठीक है। पानी थोड़ा कर, ये रबड़ में ठीक है जी। ये कैथेटर है 3-4 नंबर का होता है। योग केंद्र में सर्जिकल स्टोर पर मिल सकता है। जी जी लेकिन यह योग शिक्षक के अनुभवी योग शिक्षक के निर्देशन में करना है। जी। जैसे कि हम कर रहे हैं, बड़ा आसान भी है। जानिए तो ये देखिए हम बता रहे हैं, कर दूँ? हाँ करिए, तो कम से कम लोग जानेंगे ना। कर दिया। ये रबड़ नीति जी बड़ी साधारण है। ये नासिका मार्ग जो श्वास मार्ग है उसको साफ कर देता है। कफ वगैरह सब निकल जाएंगे, श्वास मार्ग सही हो जाएगा, फेफड़े तक ऑक्सीजन जाएगा। जी जी। ये देखिए बहुत आसान है, चला गया। सर्जरी में फिंगर से निकाल लेते हैं कई किनुआ बना के। जी पुनः दूसरी तरफ जी ये हो गया। जी। इसके बाद एक जो है एडवांस देखिए, इसमें जो है हम तो एक बार किए हैं, कफ आ रहा है जी। जो कभी नहीं किए हैं उनके में कितना कफ भरा हुआ है। ठीक, बिल्कुल सही। और ये जो है एडवांस में कितना जी। ये दोनों नासिकाओं में जाएगा। अच्छा, ये दोनों में जाएगा एक दोनों बार? में जाएगा। यहाँ जो बेस है वहाँ अगर मांस बढ़ गया, हड्डी बढ़ रही है जी ये सही हो जाएगा बिना ऑपरेशन। ठीक है, अभी हम किया हूँ। देख रहे हैं, अब उसकी सफाई हो जाएगी। ठीक है, ये योग शिक्षक के निर्देशन में करना है।